ओके सो ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा तुमसे एक क्वेश्चन है कि क्या होगा अगर तुम रात के 12 बजे अपने घर पे अकेले हो एंड मस्त सो रहे हो एंड तभी तुम्हें आवाज आती है कि कोई तुम्हारा गेट जोर जोर से पीट रहा है। लाइक मानो वो तुम्हारा गेट तोड़ने की कोशिश कर रहा है, वो भी रात के 12-1 बजे। रोड पे कोई नहीं है, पूरा अंधेरा है रोड पे एंड जो बंदा गेट पीट रहा है उसको तुम बिल्कुल नहीं जानते। देखो ऐसी सिचुएशन में तुम क्या मैं सभी डर जाएंगे एंड ये किसी की भी लाइफ का सबसे ज्यादा डरावना मोमेंट हो सकता है। जैसे कि ये वाली क्लिप देखो तुम, एक बंदा आया एंड उसने कैमरा कवर किया, वो गेट पीट रहा है जोर जोर से। भाई शिट, भाई डोरबेल कैमरा भी नीचे गिर गया एंड जब वो वहां से अंदर नहीं घुस पाया वो दूसरे साइड आया। लाइक यहाँ पे भी कोई गेट होगा आई गेस एंड इसके साथ एक और बंदा है। भाई वो तोड़ने की कोशिश कर रहा है पूरी तरह से। व्हाट, वो भाग गए ये दोनों। भाई लाइक जो बंदा इस घर में रहता होगा उसके लिए कितना डरावना हो गया होगा ये, क्योंकि रात में कोई तुम्हारी हेल्प करने भी नहीं आ सकता। एंड इन दोनों में से एक बंदे के पास पिस्टल भी है। यहाँ पे तुम्हें ब्लर दिख रहा होगा, वो पिस्टल इसलिए ब्लर किया हुआ है। तो तुम लोग सोचो अगर गेट टूट जाता और ये लोग अंदर पहुंच जाते तो ये क्या करते। उसके पास गन है, गन से क्या ही करेगा वो। भाई ये लिटरली डरावना है। ओके सो ये अगली क्लिप रात के 2 बजे की है एंड जब ये सब हुआ तब जो घर का ओनर था वो सो रहा था एंड जब उसकी आंख खुली तो उसने अपने फोन पे वो नोटिफिकेशन देखा कि उसके डोरबेल कैमरा ने किसी को बाहर डिटेक्ट किया है एंड फिर उसने जो कैमरे पे देखा उससे वो बहुत ज्यादा डर गया। लाइक वहां पे एक लेडी अलग अलग की से उसका गेट खोलने का ट्राई कर रही थी। भाई कितनी डरावनी लग रही है। भाई वो बहुत सारी कीज ट्राई करेगी अभी कि बस घर के अंदर घुस जाए। भाई तुम जस्ट इसका चेहरा देख के समझ सकते हो भाई इसके इंटेंशंस बहुत बेकार हैं। एंड जो बंदा घर में रहता था उसने क्लेम किया है कि उसने इस औरत को इससे पहले कभी भी नहीं देखा है। भाई ये दिखने में ही चुड़ैल टाइप लग रही है। Who knows भाई ये घर के अंदर घुस के क्या कर सकती थी, वो तो गेट खुला नहीं। ओके सो ये हमारी अगली क्लिप, इसमें रात के 2 बज रहे हैं एंड एक लड़की गेट के बाहर आके क्लेम कर रही है कि वो DoorDash से है, लाइक कुछ डिलीवरी वगैरह देने आई है रात के 2 बजे। आर यू सीरियस? एंड चलो इतना भी पॉसिबल हो सकता है, बट जो मेन चीज है वो दूसरे कैमरे में रिकॉर्ड हुई है जो कि बैकयार्ड में लगा हुआ था इसी घर के एंड उसमें तुम देख सकते हो कि 4 बंदे बैकयार्ड से बाहर निकल रहे हैं। एंड जिस टाइम पे ये सब हुआ घर का ओनर अंदर सो रहा था, उसने गेट नहीं खोल पाया। अगर वो नहीं सो रहा होता तो गेट खोल देता। पर तुम लोग सोच रहे होगे कि इससे क्या साबित होता है? इससे ये साबित होता है कि जो गेट पे जो लड़की थी वो एक डिस्ट्रैक्शन थी, उसका बस काम था गेट खुलवाना। फिर ये 4 बंदे अंदर आते जबरदस्ती करके एंड वो कुछ भी कर सकते थे एंड ये सब कैमरे में रिकॉर्ड हुआ है। देख रहे हो तुम ये 4 बंदे। एंड जब घर के ओनर ने गेट नहीं खोला तब ये लेडी और वो 4 बंदे एक ही कार में जाते हुए दिखे, जिससे कि प्रूफ हो जाता है कि इनका यही प्लान था। भाई क्या हो रहा है दुनिया में, लोग क्या क्या कर रहे हैं यार। भाई इसीलिए बोल रहा हूँ रात के टाइम पे कभी भी गेट मत खोलना, कभी भी। ओके सो ये हमारी अगली क्लिप एंड रात का टाइम हो रहा है एंड एक बंदा गेट के पास आता है, साइड रेलिंग पे चढ़ता है और कैमरे को निकालने की कोशिश करता है ताकि वो जो कुछ भी करे कैमरे में कैद ना हो। भाई कौन है ये? एंड वो वहां से चला जाता है एंड फिर से वापस आता है कुछ हाथ में वापस लेके एंड उससे फिर कैमरे को निकालने की कोशिश करता है। सी भाई पूरी कोशिश कर रहा है बट वो दिख रहा है थोड़ा थोड़ा तो। यप एंड एट लास्ट जब वो कैमरा नहीं निकाल पाता तो वो कैमरे के ऊपर कुछ कपड़ा वगैरह डाल देता है एंड इसी के 3 मिनट बाद घर के ओनर को पता लगता है कि उसकी गाड़ी में आग लगी हुई है। भाई आर यू सीरियस? रात के टाइम में ये सब हो रहा है? भाई कोई क्यों ही करेगा किसी के साथ कुछ ऐसा? देखो जितना मुझे समझ आ रहा है इस घर के ओनर की उस बंदे से कुछ तो दुश्मनी होगी कि उसने कुछ ऐसा किया। ओके सो इस डोरबेल फुटेज में अगर तुम सही से देखोगे
तो एक बंदा गेट पे खड़ा हुआ है एंड उसके राइट हैंड में तुम देखोगे एक गन है। सी अभी दिखाएगा, यस गन है उसके पास एंड वो गेट खुलवाने के लिए अंदर बोल रहा है एंड जो होम ओनर था उसने उसको नहीं पहचाना तो उसने गेट नहीं खोला एंड उसके बाद ये बंदा बहुत कोशिश करता है कि वो गेट खुलवा पाए, लेकिन ऐसा क्लेम कर रहा था कि वो उसको जानता है एंड ऐसा हाथ भी वेव कर रहा था। एंड जब घर के ओनर ने पूछा कि कौन है तो उसने बोला मैं हूँ, लेकिन नाम वाम नहीं बताया उसने, जस्ट बोला मैं हूँ। एंड जब होम ओनर ने गेट नहीं खोला तो ये बंदा जाने लग गया एंड यहाँ पे कुछ अजीब होता है। सी ये गया ये बंदा एंड ये देखो तुम, ये साइड से एक और बंदा निकल के आया जो कि बाहर जस्ट छुपा हुआ था दीवार के पीछे, ताकि जब भी गेट खुले ये दोनों मिल के अंदर उस बंदे पे अटैक कर पाए। एंड ये डोरबेल फुटेज में रिकॉर्ड हुआ है। भाई वो तो सही है, उस बंदे ने गेट नहीं खोला, नहीं तो क्या हो सकता था उसके साथ। एक बार फिर से देखो तुम, ये बंदा निकला एंड ये बंदा यहाँ से निकला, छुपा हुआ था। ये सारी फुटेजेस देख के मुझे पता है तुम लोग अभी के बाद रात के टाइम पे तो गेट बिल्कुल नहीं खोलने वाले। ओके सो अगली वाली डोरबेल फुटेज दिखाने से पहले मेरे को तुमसे एक क्वेश्चन पूछना है कि क्या होगा अगर तुम थोड़े दिनों के लिए घर से बाहर गए हो अपने घर पे गेट लगा के एंड जब तुम वापस आते हो तो तुम्हें दिखता है कि तुम्हारे घर का गेट पूरा खुला हुआ है। लाइक ऐसा ही कुछ इस होम ओनर के साथ हुआ है। एंड फिर जब उसने जानने के लिए कि क्या हुआ है डोरबेल फुटेज चेक की तो उसे कुछ ये दिखा। सी यहाँ पे एक बंदा आता है क्लाउन बन के, लाइक पता नहीं चोर है क्या है, उसके हाथ में चाकू है, तुम लोग देख सकते हो। क्या भाई कितना डरावना है। एंड ये घर के चारों साइड हर एक गेट को खोलने का ट्राई करता है, लाइक कैजुअली ऐसे ही, लाइक ऐसा लग रहा है जस्ट टहल रहा है, कुछ छुप के भी नहीं जा रहा है। अब ये वाला डोर खोलने का ट्राई कर रहा है अभी। भाई सोचो रात के टाइम पे एक क्लाउन जैसा बंदा ऐसा जोकर फेस लेके आए एंड ये सब करे एंड ये तुम्हारे घर के कैमरे में रिकॉर्ड हो जाए। भाई कितना डरावना होगा ये। लेकिन हर डोर ट्राई कर रहा है। अब ये बैक डोर पे आ चुका है एंड ये भी नहीं खुला है एंड फिर जब वो वाला गेट भी नहीं खुला तो ये फिर वहां से चला गया। एंड अगर तुम यहाँ पे देखोगे इसने अपने हाथ में चाकू ऐसा कैसा आगे लिया हुआ है। भाई कोई भी देख के इसको डर जाएगा कि ओपनली मारने के मूड में घूम रहा है। लाइक सोचो तुम रात के टाइम पे रोड से जा रहे हो एंड तुम्हें ऐसा बंदा रोड पे दिखता है तो चाकू लेके खड़ा हुआ है या फिर चल रहा है। भाई कितना डरावना होगा ये। तो तुम लोग बस सोचो कि जिसका वो घर है वो कितना डर गया होगा। ओके सो अगली फुटेज और भी ज्यादा डरावनी है। इसमें एक बंदा गेट पे आता है एंड वो डोरबेल वगैरह कुछ नहीं बजाता, वो अपने हाथ एक बड़ा सा पेट्रोल का कैन लेके आता है एंड गेट पे चारों तरफ डालता है एंड जला देता है। लाइक ये सब देख के यही समझ आ रहा है उसका घर जलाने का इंटेंशन था। लाइक अंदर जो भी है वो मर जाए जल के ही। एक बार देखो तुम इस क्लिप को। ओके सो यहाँ से ये बंदा आता है एंड तुम देख रहे हो उसके हाथ में कुछ तो है एंड इसने उसको पेट्रोल वगैरह कुछ ऐसा ही है एंड फैलाया एंड उसी के कुछ देर बाद सी उसने आग लगा दी। व्हाट भाई क्या हो रहा है। बट अच्छी बात ये थी कि इस इंसिडेंट में किसी की जान नहीं गई, लेकिन जो आग लगी थी उससे 2 घर और एक गाड़ी पूरी तरह से जल गए, लाइक पूरी तरह से। एंड जिसका वो घर था उसने बताया कि वो उस बंदे को बिल्कुल नहीं जानता था। लाइक कौन था वो, लाइक क्यों उसने आग लगाई वहां पे। लाइक ये सारे क्वेश्चंस अभी भी मिस्ट्री हैं। भाई मेरे को बिलीव नहीं हो रहा है लाइक दुनिया में ऐसे लोग अभी भी हैं जो ये सब कर रहे हैं। लाइक कोई कैसे किसी के घर पे जाके आग लगा सकता है, या फिर कोई कैसे किसी घर पे रात के टाइम पे गन लेके जा सकता है। रात के टाइम पे भी क्या, दिन के टाइम पे भी नहीं जाना चाहिए। ये लोग क्या कर रहे हैं। ओके सो ये हमारी अगली डोरबेल फुटेज जिसमें एक लड़का गेट के बाहर खड़ा हुआ है एंड उसने अपना चेहरा पूरी तरह से कवर किया हुआ है। एंड थोड़ी देर बाद एक और आदमी आता है एंड उसका भी चेहरा पूरी तरह से कवर है एंड उसको पीछे ले लेता है एंड उसको दिखाता है वो कैमरा कि यहाँ पे कैमरा लगा हुआ है, आगे मत जा, ऐसे करके बोला उसने। एंड ये लोग फिर गेट नॉक करते हैं एंड जब अंदर वाले बंदे ने पूछा कि कौन है
इन्होंने अपने आप को एज अ पुलिस बताया कि हम लोग पुलिस, हम लोग कुछ क्वेश्चन पूछने हैं। लेकिन जब अंदर वाले बंदे ने उनसे उसका बैज दिखाने को बोला तो उन्होंने मना कर दिया कि हम बैज नहीं दिखा सकते, हमको जस्ट कुछ क्वेश्चन पूछने हैं एंड तुम गेट खोल दो। बट जो होम ओनर था उसने गेट बिल्कुल नहीं खोला क्योंकि वो नहीं जानता था कि गेट पर कौन है एंड टाइम भी रात का हो रहा था, रात के 2-3। भाई सबसे ज्यादा डरावना टाइम होता है एंड ये लोग बहुत ट्राई करते हैं कि होम ओनर गेट खोल दे लेकिन वो गेट नहीं खोलता एंड फिर ये लोग वहां से भाग जाते हैं क्योंकि इनको भी डर लग गया हुआ कि एक्चुअल पुलिस ना आ जाए अगर होम ओनर ने कंप्लेन कर दी तो। भाई व्हाट द हेल, रात के टाइम पे लाइक सोचो ऐसी चीज जिसके भी साथ हुई हो उसकी हर रात कितनी ऐसा डरावनी जाती होगी। उसको लगता होगा कि वो सो जाएगा और फिर वो सेफ नहीं है, लाइक कोई भी आके कुछ भी कर सकता है। भाई ये बहुत ज्यादा डरावना है। लाइक तुम लोग बस इमेजिन करो अगर तुम्हारे साथ हो तो। ओके सो ये जो अगली क्लिप है वो मई 2018 की है एंड इसमें एक गाड़ी जो कि ये खड़ी है ये अनलॉक है, लाइक इसमें ताला वाला नहीं लगा हुआ है एंड किसी को पता लग जाता है ये एंड वो इसके अंदर से चोरी कर लेता है जितनी भी चीजों से मिलती हैं। बट चीजें यहाँ पे खत्म नहीं होती हैं। लाइक उसी के 1 घंटे बाद डोरबेल कैमरे पे ये रिकॉर्ड होता है। लाइक इसमें एक आदमी गेट पे खड़ा हुआ है एंड उसके पास ऐसा चाबियों का एक गुच्छा है एंड वो उसमें से हर एक चाबी से गेट खोलने का ट्राई कर रहा है, हर एक चाबी से। एंड तुम लोग सरप्राइज नहीं होगी ये जान के कि उसे ये चाबी इस कार में से मिली है। लाइक उसे लगा होगा कि शायद इसमें से कोई चाबी घर की है, लेकिन उसने हर एक चाबी यूज कर ली, गेट नहीं खुला क्योंकि उसमें से कोई चाबी घर की थी ही नहीं। एंड फिर जब गेट नहीं खुलता है तो बंदा वहां से चला जाता है। बट तुम बस सोचो कि क्या होता अगर उनमें से कोई चाबी एक्चुअल घर की ही होती। ये बंदा क्या करता घर के अंदर घुस के? चोरी तो करता ही ऑब्वियसली, बट अगर घर के अंदर कोई होता भाई उसके साथ भी कुछ भी कर सकता था। क्या पता इस बंदे के पास गन या फिर चाकू वगैरह भी होता। भाई जो बंदा रात के टाइम पे ये सब कर सकता है, किसी गेट के बाहर आ सकता है, कुछ भी कर सकता है।